हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। देख सकते हैं कि आज मैं अपने स्कूल से पढ़ा के आने के बाद मेरा मन किया था चिकन खाने का। तो रास्ता से ही मैंने 250 ग्राम चिकन लेते आया और चिकन मैं बना रहा हूँ। और मैं चिकन ऐसा बनाता हूँ कि कोई भी खाएगा अपना हाथ चाटने लगेगा। और मैं नहीं चाहता हूँ कोई अपना हाथ चाटे, इसलिए मैं किसी को खिलाता नहीं हूँ। खैर, आप लोग भी बना सकते हैं, लेकिन आप लोग सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, तब इसका पूरा रेसिपी हम खुद दिखाएंगे। और रोज़ मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।